सोने की चिड़िया कहलाने वाला भारत हमारा भारत सोने देश की क्या चिड़िया अभी भी सोने की चिड़िया है? और अगर है तो चलिए जानते हैं कि भारत की जमीन से क्या क्या निकलता है। नॉर्थ इंडिया से शुरुआत करें तो जम्मू कश्मीर से जिप्सम, हिमाचल से नमक, पंजाब से रेत और बजरी, हरियाणा से लाइमस्टोन, उत्तराखंड से मैग्नेसाइट, यूपी से लाइमस्टोन और दिल्ली से सैंडस्टोन। वेस्ट इंडिया में राजस्थान से संगमरमर, गुजरात से बॉक्साइट, महाराष्ट्र से मैंगनीज और गोवा से लोहा। ईस्ट इंडिया की बात करें तो बिहार से अभ्रक, झारखंड से कोयला, बंगाल से कोयला और ओडिशा से लोहा। सेंट्रल इंडिया में मध्य प्रदेश से हीरा और छत्तीसगढ़ से लोहा। साउथ इंडिया भी पीछे नहीं, आंध्र से बेराइट्स, तेलंगाना से कोयला, कर्नाटक से सोना, तमिलनाडु से लाइमस्टोन और केरल से मोनाजाइट। नॉर्थ ईस्ट इंडिया में असम से कच्चा तेल, त्रिपुरा से नेचुरल गैस, अरुणाचल प्रदेश से कोयला, मणिपुर से क्रोमाइट, मिजोरम से लाइमस्टोन, नागालैंड से कोयला, मेघालय से कोयला और सिक्किम से तांबा।